हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू वीडियो। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेनोवो के बहुत ही कम बजट के मॉनिटर के बारे में। दोस्तों, आज जो मॉनिटर के बारे में बात करने वाले हैं वो बहुत ही कम बजट में आता है और दोस्तों एक प्रीमियम लुक भी आपको प्रोवाइड कर देता है। यानी कि 7,000 से भी कम के बजट का मॉनिटर है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना है। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, जिस मॉनिटर की आपसे बात कर रहा था दोस्तों, वो ये वाला मॉनिटर आता है। लेनोवो का एल सीरीज का मॉनिटर है। 21.4 इंच का इसमें डिस्प्ले आता है। फुल एचडी डिस्प्ले देखने को मिलता है। बजट के अंदर भी इन्होंने काफी बढ़िया काम करा है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर 75 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। और दोस्तों एएमडी का फ्री सिंक का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। एचडीएमआई पोर्ट देखने को मिल जाता है। टीयूवी आई कंफर्ट इसमें मिलता है आप लोगों को। लो ब्लू लाइट का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। स्मार्ट डिस्प्ले कस्टमाइजेशन है। और दोस्तों इसका स्टैंड वगैरह आप देख सकते हो, काफी ज्यादा प्रीमियम लुक दे देता है। पूरा जो मॉनिटर है वो दोस्तों सिल्वर कलर में अवेलेबल मिल जाता है आप लोगों को। और दोस्तों मॉनिटर की खासियत ये है कि दोस्तों ये टिल्ट भी हो जाता है, यानी कि आगे पीछे भी आप कर पाओगे इतने कम बजट में भी। तो दोस्तों बिल्ट इन फोन स्टैंड है इसके अंदर, यानी कि सामने की तरफ यहाँ पे फोन वगैरह अपना माउंट कर सकते हो। और स्टाइलिश बेस ये पैटर्न है इसके अंदर। और एक क्लेवर केबल मैनेजमेंट, यानी कि पीछे की तरफ एक राउट रोट दिया हुआ होता है जिसके अंदर आप केबल वगैरह मैनेज कर सकते हो। यहाँ पीछे देख सकते हो, इसके अंदर ये देखो स्टैंड लगा हुआ है ना। ये जो स्टैंड है इसके अंदर केबल निकल जाएगी आपकी, तो केबल बिखरी बिखरी नहीं लगेगी। दोस्तों ये जो मॉनिटर है काफ़ी बढ़िया मॉनिटर है। और इसको आप परचेज कर सकते हो 6500 की प्राइसिंग में, जो कि काफ़ी कम प्राइसिंग रहती है। एक मॉनिटर कम प्राइस के मॉनिटर में भी काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स आपको देखने को मिल रहे हैं। 3 ईयर्स की लेनोवो वारंटी दे देता है। 7 डेज की रिप्लेसमेंट बाय ब्रांड वारंटी है। और उसके साथ साथ दोस्तों रिव्यू वगैरह की बात करें तो जिन्होंने भी अभी तक इसको परचेज करा, उन्होंने जो अपने रिव्यूज़ वगैरह दिए हैं, वो इस मॉनिटर के काफ़ी तगड़े देखने को मिल जाते हैं। काफ़ी बढ़िया रिव्यू है, देख सकते हो। जिन्होंने अभी तक परचेज करा है उन्होंने तो रिव्यू काफ़ी ज़बरदस्त ही किया है। तो दोस्तों बिल्कुल आप लोग अगर एक बजट में पीसी बिल्ड कर रहे हो तो बिल्कुल आप ये मॉनिटर लगा सकते हो। तो दोस्तों ये था इस मॉनिटर का रिव्यू। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके और शेयर कर लेते सबको। नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों आप करें शुभ